पास वीवो X200 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे जब आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस टाइप से साउंड आ रहा है। तो अगर आपके फ़ोन में भी साउंड आ रहा है तो इसको बंद करने के लिए आप कैमरा ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना है, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, आपको मोर सेटिंग पे क्लिक कर देना है। शटर साउंड का ऑप्शन है, इसको बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद बैक करेंगे और यहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। साइलेंट तरीके से यहाँ पे आपका फ़ोटो क्लिक हो रहा है। चाहे फ़ोटो क्लिक करना है या फिर वीडियो रिकॉर्ड करना है किसी का, तो आपको साउंड बंद करके ही रखना है, तो साउंड नहीं आएगा। साइलेंट तरीके से रिकॉर्डिंग या फिर फ़ोटो होगी। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको टर्न ऑफ कर लेंगे। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।